Spani, Savayami, Osri Kandanam, Tandanam, Debium, Kandadam, Savile, Prestasha, Chandanam, Rigritam, Mastervo Charagandach of Spani, Samaray, the Pinda, the Pinamo, the Mastervo Charagandach of Spani, Saprata Puruskaran, Samarayami. Oh, Mario, my umbra, Pajantamanope, the Mape, the Gretium, the Ipa, you know, Pirahakata, Juhava, Portrait, and Manatayata, the Bobin, Indus, Tamsarabuter, the Yamuniman, those me. Oh, Sukhdev Tapio Namon, Sukhdev Tapio Namaha, the Idam Nasya Sardak Chapaspani, Summer Sukhdev Tapio Namaha, the Idam Nasya Sardak Chapaspani, Summer Sukhdev Tapio Namaha, Vyasanandanaya Namaha, Sarvorchar Arganda Chapaspani, Summer Miami, Oh, Sri Kandanam Chandanam Debyam Kandadam Sumoram, Blepanam Trestrista, Chandanam Brigayatam, Master Bochar Arganda Chapaspani, Summer Miami, Nevetam Summer Miami, Om Napya Asi Dantarzagum. Pratna Purushkara, Samarmay Sri Bhagopala, Idhya Namaha, Om Kasturi Talakam Lalat Parle Bhaksha, Istale Kostu Bhumna Shakre Parimokkar Tale Bedu Kare Kankalam, Sarvange Hrachandranam Sulitam Kante, Chamuktavalim Gopastri Parveshito Vijayate Gopal Churamari, Sri Bhagopala Namo Bal Krishna Namo Namaha, Sri Bhagopala Bal Krishna Namo Namaha, Sarvochar Arganda Chapaspani, Samarvayami Tvam Gandharvakanastam Vendustam Praspati Hitwamokode Somo Raja, Vidwan Chamadam Sarvochar Arganda Chapaspani, Samarvay Sri Bhagopala Bal Krishna and Pushmalam Samarvayami, Om Malyam Dina Sugandhini, Malya Tanji Pushpani Pujatam Pushmalam, Samarvay Sri Bhagopala Bal Krishna and Pushmalam Pushmalante, Sarvochar Arganda Chapaspani, Sarvane Vidyam Samarvayami. Om the young Vasta Govindam to Pimeva Samar Pedigran Samota put to Sida Swaraha, the Vedanti Achmanium, Jalam Samar Prana, Swapana, Swapiana, Swasamadana, but the Possamachmanium, Jalam Samar Pratna Purmuskaran, Samarabayami. Om Satchidananda Rupaya Visvota Patyadi Hetave Tapatriya Vinashaya Sri Krishnaya Vayam Namaha Sri Bhagopala Bal Krishnaya Namo Namaha Pratna Purnaskaran Samarvayami Sri Bhagopalaya Namaha Om Deyam Sada Paribhavag Nimabhishta Doham Tirthas Padam Siva Piranchana Tam Saranyam Pretyardhyan Vranada Pala Bhavabdi Potam Vande Mahapurusatim Charanar Bindam Om Srimad Bhagavataya Namaha Pramsuttamaya Namaha Dhyaya Dhyan Dhyana Siyasnartya Chakushpani Samarsani Samarabhayami Pramsuttamaya Namo Namaha Sarvorvacharardh Ganda Chakushpani Samarabhayami Om Tvam Gandharvakanastam Industam Raspati Tvamukhade Somo Raja Vidwan Chimad Majutaha Si Pramsuttamaya Namaha Sarvorvacharardh Ganda Chakushpani Samarabhayami Samarabhayami Om Malyam Dina Sugandhini Malya Tanjipaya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 pay
नवेदुपम दीपंद्यासे देन दुपम दीपम दर्शयामि हस्तवृक्षाल्या निवेद्यमि समर्पयामि ओम नाभ्या आसीदंतरतगुं शिष्योर्दौः सामतापतं दिशा सोत्राथा लोकान् आकल्पयन्नः निवेद्यमि समर्पयामि नैवेद्यान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि ओम प्राणाय स्वाहा पानाय स्वाहा व्यानाय स्वाहा समानाय स्वाहा उदानाय स्वाहा मध्यमत्र पुष्णवाचमनीयं जलं समर्पयामि प्रार्थना पूर्वक नमस्करोमि तपश्चाय सर्व चढ़ा दीजिए और हाथ जोड़कर प्रार्थना करिए। प्रार्थना करिए हाथ जोड़ करके। ओम जन्मादयतोन्मदायितरताश्चार्ते स्विज्ञा स्वरार्ते ने ब्रह्म हृदयादिकवये मुह्यन्ति असुरया
तेजो परिमृतं यथा विनिमयो यत्राति सर्गो मृषा दाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि सच्चिदानन्दरूपाय विस्फोटपत्यधिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः रामसुत्तमाय नमः प्रार्थना पूर्वकं नमस्कारान् समर्पयामि व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मविदये वसिष्ठाय नमो नमः ओम नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवे सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत् बलि व्यास भगवान की श्री राधे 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 श्री राधे ऐश्वर्यै नमः गन्धाधीनि सम्पूज्ज्वालामालिनं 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 सर्वोच्चार गन्धाच पुष्पाणि समर्पयामि चन्द्रमा मनसो जात चक्षुः सूर्यो अजायत श्रोत्रान्द्वादिशप्राण सम्मुखाद्निरजायतः बोलिए भागवत भगवान की जय आरती अति पावन पुराण की धर्म भक्ति भी ज्ञान खाने की आरती अति पावन पुराण के धर्म भक्ति भी ज्ञान खाने के महापुराण भागवत निर्मल सुख मुख विगीलिति निगम कल्पी फल परमानंदे सुधारसमय कल लीला रति रस रस निधान की आरती अति पावन पुराण की कलिमलि मथिनि त्रितापि निवरणि जन्म मृत्यु मै भव मै हरणि सेवति सतत सकले सुख करणि सुमिरो सति हरि चरित गौन की आरती अति पावन पुराण के धर्म भक्ति भी ज्ञान खाने की विषय विलास विमोहि विनाश विमल विरागे विवेकी विकाश भागवत तति रहस्य प्रकाश भागवत तति रहस्य प्रकाशनी
परम ज्योति पर मात्म ज्ञान के हरति पावन पुराण के धर्म भक्ति विज्ञान खान के परम हंस मुनि मनि उल्लास परम हंस मुनि मुनि उल्लास परम हंस मुनि मनि उल्लास रस के हृदय रस रास विलास भुक्ति मुक्ति रति प्रेम सुदासनी भुक्ति मुक्ति रति प्रेम सुदासनी कथा अकंचनि प्रिय सुजान के आरती यति पा पुराण के धर्म भक्ति भी जान खान की आरती दीपा पुराण के पुराण के धर्म भक्ति भी गान खान के आरती दीपा पुराण के स्वाभिवंदनम स्वयमात्माभिवंदनम स्वयमात्माभिवंदनम ओम द्यौ शांतिरंदत गुं शांति प्रतापे शांतिराप शांतिरोगदया शांति वनस्पतय शांति विश्वर्देवा शांति नम शांति सर्वगुं शांति शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि सामा शांतिरेधि हस्त प्रक्षाल्यान् मन्त्रपुष्पाञ्जलिः ॐ जतनेन जनमय जन्त देवास्तानि धर्माणि वर्तमान्याः सन्नहते हनाकं महिमानः स चन्द्रपूर्वे साध्याः सन्ति देवाः हरिः ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो सृजन्तिः प्रचोदयात् हरिः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो श्रीविष्णुः प्रचोदयात् हरिः ॐ लक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नैश्च धीमहि तन्नो श्रीलक्ष्मीः प्रचोदयातः श्रीवन्तकाम्बकुलचम्बकपाटलाब्जे पुण्यागजाधिकरवीरलसालपुष्पै बिल्वाप्रवालतुलसीदलमञ्जरे वेष्टां पूजयामि जगदेश्वर महाप्रसीद नानासुगन्धपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिमया दत्तो ग्रहणा परमेश्वरा प्रांशोत्तमाय नमः मन्त्रपुष्पाञ्जलि समर्पयामि
बोल श्रीमद भागवत महापुराण के वृंदावन वा के बिहारी लाल के श्री श्याम सुंदर यमुने महारानी के राधा वल्लभ लाल के श्री सुखदेव जी महाराज के परम पूज्य व्यास जी महाराज के राधा कृष्ण भगवान के हनुमान जी महाराज के जय जय श्री राधे जय जय राधे जय जय श्री राधे श्याम अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं हमारे समिति के श्री केदारनाथ भगत जी चूड़ामणि महतो जी उपेंद्र महतो पिस्का जी दौलत राम केसरी जी केदार महतो जी कमलेश जी केशव भगत जी डॉक्टर नंद किशोर मेहता जी से निवेदन है कि कृपया आए और भागवत जी में संयुक्त रूप से माला माल्यार्पण करें। हमारे समिति के अध्यक्ष श्री तपेश केसरी जी से निवेदन है कि हमारे पूज्य सुमन किशोरी जी को पाग पहनाकर उनका आतिथ्य करें। हमारी महिला समिति की हमारी बहनें जो यहाँ पर आकर उपस्थित है उनसे निवेदन है कि आए और हमारे पूज्या सुमन किशोरी जी को माल्यार्पण कर उनका स्वागत करें। हमारे बीच आज के हमारे मुख्य अतिथि उपस्थित हैं डॉक्टर स्वामी दिव्यानंद जी महाराज। मैं निवेदन करूंगा उपेंद्र मातो चेक पोस्ट शंभु मातो मनोज जी प्रदीप जी से निवेदन करूंगा कि उनको माला पहनाकर उनका अभिवादन करें। मोने मिलो गणेश आशा रे ओने मिलो गणेश गणेश किशोरी जी और आपके बीच किसी प्रकार का मैं बाधा नहीं बनना चाहता, इसीलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हमारे बीच एक से बढ़कर एक वादक एवं गायक हैं। हमारे समिति के सदस्यों से निवेदन है कि कृपया मंच के पास आने का कष्ट करें क्योंकि उनको माल्यार्पण करना है। हमारे बीच उत्कृष्ट गायक श्री महेश दास जी हैं, अमर जी उनको माला पहनाकर स्वागत करेंगे महेश दास जी को। शुक्रिया। हमारे तबला
संपादक के रूप में राहुल जी हैं। मैं निवेदन करूंगा कमलेश जी से कि आए और उनको माला अर्पण करें। कमलेश जी, हमारे बीच पेट वादक के रूप में हरीश दुबे जी हैं। गंगाधर जी से निवेदन है कि आए और उनको माला अर्पण करें। ऑर्गन वादक के रूप में हमारे बीच दिनेश जी उपस्थित हैं, प्रेम जी और ओम प्रकाश जी, दोनों से निवेदन है कि आए और उनका माला अर्पण करें। मनोज जी से निवेदन है कि आए और प्रदीप जी को माला अर्पण करें। बहुत दिन बीती, बेजो वादक के रूप में हमारे बीच उपस्थित है अनिल जी, चंदा सूरज के तपोस जी जाए और उनको माला अर्पण करें। अनिल सारे आए तुम ही संग, हमारे बीच उपस्थित है हमारे छोटे भाई और हमारे संग पूज्य कथा व्यास सुमन किशोरी जी के अनुज ब्रजनंदन जी। निवेदन है शंभू जी से कि कृपया उनको माला अर्पण करें। मिलो वैदिक मंत्रोच्चार के साथ आज हमें वैदिक पूजा करवाने वाले हमारे बीच उपस्थित है हमारे पुरोहित कृष्णा जी, उनको हमारे अध्यक्ष जी माला अर्पण कर उनका अभिनंदन करेंगे। चूंकि अखंड ब्रह्मांड नायक श्री कृष्ण जी के चरण कमल अनुरागियों, आप और हमारी पूज्या के बीच में किसी प्रकार का हम बाधा नहीं बनना चाहते हैं, अतः कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं निवेदन करूंगा आज के हमारे मुख्य अतिथि डॉक्टर दिव्यानंद जी से कि आए और दीप प्रज्वलित करें। डॉक्टर दिव्यानंद जी को लेकर हमारे संयोजक चूड़ामणि जी और दौलत जी, केशव कुमार भगत जी, प्रदीप जी और चंद्रशेखर जी लाएंगे। बीत गया रे संदीप कुमार राज, संदीप कुमार राज आए हमारे बीच। घन सा बहुत दिन बीत गया रे, आने मिलो बहुत दिल। अब
पूज्या सुमन किशोरी जी अपने अमृतमय वाणी से हमें तृप्त करने के लिए, हमारे मनों के वेग को हरने के लिए, हमारे दुखों का नाश करने के लिए आई हैं। आप लोगों से निवेदन है कि कृपया उनके इस वाणी को, श्रीमद् भागवत जी के इस वाणी को सुने, लाभ उठाएं। मैं निवेदन करूंगा, हमारी प्यास है हमारी पूज्या सुमन किशोरी जी से कि कृपया हमें श्री कृष्ण नाम से ये कर। स्वस्ति श्री
राधा गोविंद की अमृतमय कथा में प्रवेश करने से पहले अपनी अपनी मन और वाणी को पवित्र करने के लिए दो घड़ी भगवान नाम संकीर्तन करेंगे। तत्पश्चात भगवान की अमृतमय कथा को हम सभी श्रवण करेंगे। जय जय राधा मणि हरि बोली रे, जय जय राधा रमणि हरि बोली, जय जय राधा रमणि हरि राधा रमणि हरि बोल, जय जय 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 राधा हमारे हरि बोल, सभी लोग गाइए प्रेम से, जय जय राधा रमणी प्यारो राधा रमणी, राधा रमणी हरि बोल,
सागर किशोरी नवल बसिया ओ नवनागर किशोरी नवल बसिया मने बसिया Hari Hari
राधा गोविंद भगवान के चरणों का ध्यान करते हुए श्री हनुमंत लाल के चरणों का ध्यान करते हुए समस्त संतों के चरणों में प्रणाम करते हुए समस्त भगवत चरणानुरागी भक्त वृंद एवं भक्ति स्वरूपा माता बहनों को नमन करते हुए परम मंगलमय परात्पर अखिलेश्वर अकारण करुणावरुणालय भक्त वांछित कल्पतरु श्री बालकृष्ण लाल की बांगमयी प्रतिमूर्ति श्रीमद भागवत कथा महापुराण आज बड़े ही सौभाग्य का दिवस है। राधा गोविंद भगवान के चरणों में बैठ करके झारखंड की पावन भूमि में बैठ करके आप सभी भगवान की अमृतमयी कथा का श्रवण करने जा रहे हैं। कहते हैं कि जहां जहां भगवान की कथा होती है, जहां भगवान की नाम की धारा बहती है, वो स्थान कोई तीर्थ से कम नहीं होता, वो स्थान भी तीर्थों के बराबर हो जाता है। भाग्योदय न समर्जिते न जीव के एक जन्म का नहीं, हजारों हजारों जन्मों के जब पुण्य एक साथ उदय हुआ करते हैं तब ही ऐसा दिव्य सो अवसर प्राप्त हो पाता है। वरना संसार में तो हम गदा पचीसी में लगे ही रहते हैं, धन के चक्कर में,
मकान बनाने में लगे रहते हैं, धन कमाने में लगे रहते हैं, लेकिन जीवन बड़भागी तब होता है जब जीवन भगवान के चरणों से जुड़ जाए, उसके बाद हमारा जीवन धन्य होता है। और जो भी भगवान की कथा कराते हैं ना, यहाँ तो मुझे बहुत उत्साह देखने को मिला। कलश यात्रा जब प्रारंभ हुई, जितना युवा पीढ़ी जागरूक है यहाँ की, मुझे लगता है इतनी कहीं नहीं होगी। और जब तक युवा पीढ़ी हमारी जागृत नहीं होगी भगवान के नाम के लिए, तब तक ये हमारा धर्म, सनातन धर्म, आगे बढ़ ही नहीं सकता। और मुझे लगता है अगर यहाँ जैसे भगवान के प्रेमी समिति में अगर भक्त जुड़ जाएं, तो जहाँ जहाँ तक, जब तक भगवान की कथा होती रहती है, वहाँ तक कभी भी रावण का राज्य आ ही नहीं सकता। वहाँ राम राज्य स्थापित होने में कोई विलंब नहीं लगता। और जो भी भगवान की कथा में भाग लेते हैं ना, यज्ञ में तीन प्रकार की सेवाएं हुआ करती हैं, तन मन धन। किसी के पास धन होता तो धन से सेवा करते हैं, धन नहीं होता तो मन से सेवा करते हैं। किसी के पास मन से, शरीर से सामर्थ्य नहीं तो मन से जुड़ जाते हैं, और कोई कोई तन से जुड़ जाते हैं। और ये यज्ञ एक के वश की बात नहीं है, अगर कोई अकेला व्यक्ति करना चाहे तो अकेले यज्ञ संपन्न नहीं हो सकता। आप आगे कथा में श्रवण करेंगे, जिस समय महाभारत का युद्ध कराने के बाद राजसूय यज्ञ जब हुआ ना, तो सारे पांडव कौरव और वहां तक कि भगवान भी वो सेवा में गए। और भगवान ने कौन सी सेवा ली थी मालूम है? यज्ञ में आने वाले आगंतुकों के भगवान स्वयं अपने हाथ से चरण पखारते थे, और जूठन उठाने की सेवा भगवान ने अपने हाथ से की थी। तो भगवान की कथा आपने देखा होगा, कोई भी पुराण को ज्ञान यज्ञ नहीं कहा। किसी भी पुराण में रामचरितमानस है, भक्तमाल कथा, सारे पुराण हैं, लेकिन भागवत कथा ही एक ऐसा ग्रंथ है जिस ग्रंथ को श्रीमद् भागवत सप्ताह ज्ञान यज्ञ का की उपमा दी गई है। तो ये यज्ञ कोई साधारण यज्ञ नहीं। आप लोगों पर भगवान की कृपा है, और विगत कई वर्षों से ऐसा बड़े बड़े आयोजन आपके यहाँ होते आ रहे हैं, जहाँ भगवान की कथा होती है ना, जो श्रवण करते हैं, जो इसमें भाग लेते हैं, उनके पूर्वज भी आकर के खुशियां मनाते हैं। जो पूर्वज चले गए होते हैं ना, वो भी आकर के नाचते हैं, झूमते हैं, अहो आज हमारी कुल में कोई ऐसी संतति उत्पन्न हुई जो भगवान के नाम से जुड़ गई, और जिसने हमारे कुल को उद्धार कर दिया, जो भगवान की कथा श्रवण कर रहे हैं। वो पूर्वज संतानों को बहुत बहुत आशीर्वाद दे करके जाते हैं, और पूर्वजों का आशीर्वाद मिल जाए फिर तो महाराज संसार में सब कुछ मिल गया। इसलिए सत्संग की गंगा में जो नीति नहाते हैं, सत्संग की गंगा में
सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, संगी गंगा में जो नित्य नहाते हैं।
जोरदार तालियां हो जाए महाराज श्री के लिए। सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं। सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते पापी से पापी भी पावन बन जाते हैं, पापी से पापी भी पावन बन जाते। सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं, सत्संग की गंगा में जो नित्य नहाते हैं। बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। बिना सत्संग के हम भगवान से जुड़ ही नहीं सकते, और सत्संग भी सुलभ कब हो पाता है, जब भगवान की कृपा हो जाए। बिना भगवान की कृपा के हम कथा में बैठ भी जाएंगे, कथा में जाकर के बैठ जाना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जब तक भगवान की कृपा नहीं होगी तब तक कथा में जाने के बाद भी हमारा मन नहीं लगता। इसलिए कथा श्रवण करने के लिए, सत्संग श्रवण करने के लिए भगवान की कृपा बहुत आवश्यकता है। श्री व्यास जी महाराज ने श्रीमद् भागवत कितने शब्द हुए कुल मिला के, श्रीमद् भागवत कुल मिला के कितने शब्द हुए, 7 शब्द हुए। व्यासी चाहते तो 5 ही में लिख देते, 8 कर सकते थे, लेकिन ये 7 ही शब्द क्यों लिखे। व्यासी ने ये 7 ही शब्द लिखने का मतलब क्या है, शायद व्यासी ने विचार किया होगा 7 ऋषि हुआ करते हैं, सप्त ऋषि हुआ करते हैं, और 7 ही दिन हुआ करते हैं, रवि सोम मंगल बुध बृहस्पति शुक्र और शनि, कुल मिला के कितने हुए, 7 ही दिन हुए ना।
ये सात दिन के अलावा आठवां कुछ दिन बनाया ही नहीं, इसलिए इन सात दिनों के मध्य में ही हमारा जन्म होता है और इन सात दिनों के मध्य में ही जीव को जाना पड़ता है। प्राणी मात्र के केवल और केवल सात ही दिन तो है। हम लोगों के जीवन के केवल सात ही दिन है, आठवां दिन बनाया ही नहीं है भगवान ने। इन सात दिनों के ही मध्य हमारा जन्म होगा, इन सात दिनों के मध्य में ही हम सभी को जाना पड़ेगा इस धरा धाम को छोड़ के। ये विचार करके शायद सात शब्दों में श्रीमद् भागवत की रचना की है, जिसमें पहला शब्द क्या है, श्री माने होता है लक्ष्मी, और श्री का एक अर्थ और भी होता, श्री माने होती है भक्ति। पहला शब्द लिखा है श्री यानी भक्ति। भगवान के चरणों से हम जुड़ेंगे तो कैसे जुड़ें? भगवान के चरणों से जुड़ने के लिए, भगवान की कथा से जुड़ने के लिए पहले हमको भक्त बनना पड़ेगा, भक्ति माता को अपनाना पड़ेगा। हम कितने भी बड़े ज्ञानी क्यों न हो, लेकिन ज्ञानवान के साथ साथ में भक्ति का होना बहुत जरूरी है। बिना भक्ति के भी ज्ञान कैसा हुआ करता है? जैसे एक विधवा स्त्री चाहे कितनी भी सुंदर क्यों न हो, लेकिन बिना पति के एक स्त्री के जीवन में कोई शोभा नहीं होती। वैसे ही बिना भक्ति के ज्ञान भी की भी कोई शोभा नहीं होती, वो ज्ञान भी किसी काम का नहीं होता जब तक जीवन में भक्ति नहीं आए। ज्ञानी के साथ साथ में हमें सबसे पहले भक्त बनना पड़ेगा। भगवान की कथा से जुड़ने से पहले हम भक्त बन जाएं। दूसरा शब्द लिखा है मद। मद का मतलब होता है अभिमान। हम लोग बात बात पर कह देते हैं ना, अरे भैया उसको तो बड़ा मद हो गया है, कह देते हैं ना। ये दूसरा ही शब्द मद क्यों लिखा? इसका मतलब है हम भगवान के चरणों से जुड़े तो निराभिमानी होकर के जुड़े। भगवान की कथा से जब जुड़े तो हम अपने आप को खाली करके जुड़े। भरे घड़े में तो कितना भी जल डालना, लेकिन जल ठहरेगा क्या? अगर संसार के विकारों से भर करके हम भगवान की कथा में बैठेंगे तो एक शब्द भी हमारे जीवन में उतर नहीं सकता। जीवन में यदि अभिमान भी करना है तो संसार की तुच्छ वस्तुओं का अभिमान नहीं करना। अभिमान करना है तो भगवान के होने का करना, जैसा अंगद ने किया। अस अभिमान जानी जन भो अभिमान जन बोरे, अभिमान जन बोरे, अस अभिमान जन जन बोरे, अस अभिमान रघु
पति पति मोरे रघुपति पति मोरे। जीवन में अभिमान भी करना है तो भगवान के होने का करना। हम राम जी के, राम जी हमारे हैं। ये अभिमान भी करोगे ना तो सच कहती हूं वो अभिमान अभिमान नहीं रह जाएगा, वो अभिमान भी भगवान से जुड़ जाएगा। जैसा अंगद ने अभिमान किया तो रावण की सभा में रावण को समझाने के लिए अंगद गए, कहा कि देखो महाराज मैं समझाता हूं, आप मान जाइए, माता जी को वापस कर दीजिए। रावण जब नहीं माना तो अंगद कहने लगा महाराज भगवान की तो छोड़ो, मैं तुम्हारी ये सभा में अपना चरण रोकता हूं और तुम्हारे यहां कितने भी बड़े योद्धा हों अगर मेरा चरण हिला दें तो सच कहता हूं भगवान की तो छोड़ो, मैं ही माता जी को हार के चला जाऊंगा युद्ध करने, फिर भगवान भी नहीं आएंगे। और ये किसके बल पे कहा अंगद ने? अपने बल पर थोड़ी कहा अंगद, अगर अपने बल पर कहते तो उनके पास तो कुछ था ही नहीं। ये बात रावण की भरी सभा में अंगद ने इसलिए कही क्योंकि अंगद जानते थे कि उनके साथ में भगवान की कृपा का बल है। और प्रिय भगवत प्रेमियों, जिस जीव के साथ में भगवान की कृपा का बल हो, जिस भक्त के साथ में भगवान की कृपा का बल हो, उसको संसार में कोई चुनौती दे ही नहीं सकता, उसे कोई परास्त कर ही नहीं सकता। इसलिए चाकर रखो जी हरी जी मुकू, चाकर रखो जी। नित्य भगवान से यही प्रार्थना करो, हे नाथ आपने संसार में मुझे जो कर्म दिए हैं ना, मेरा कुछ भी नहीं है, आपका ही सब कुछ है और आपकी दी हुई सेवा को ही मैं कर रहा हूँ, यहाँ मेरा कुछ नहीं है प्रभु, मैं तो आपका चाकर बन करके आपकी सेवा में लगा हुआ हूँ। और वास्तव में ही नहीं है महाराज, यहाँ हमारा शरीर भी अपना नहीं है तो भला संसार के सुख अपने कैसे हो सकते हैं। अभिमान करना है तो भगवान के होने का अभिमान करना। उसके बाद लिखा है भागवत, कितने शब्द हैं? चार, पांच हो जाते, छह हो जाते, भागवत चार ही क्यों? देखिए ये हमारे खुद का चिंतन है, आपने शायद नहीं भी सुना हो कभी, चार ही शब्द क्यों लिखे व्यास जी ने? शायद विचार किया होगा कि जिन भगवान की मैं कथा लिखने जा रहा हूं वो भगवान का भी नाम चार ही शब्दों में है, नारायण। कितने शब्द हैं? चार ही शब्द हैं। जिन भगवान की कथा मैं लिखूंगा वो भगवान का भी नाम चार शब्दों में है और चार दिशाएं होती हैं, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण, चार युग होते हैं, सतयुग त्रेता द्वापर कलयुग, चार ही युग हैं। और कथा कहने वाले का भी नाम चार ही शब्दों में है, सुखदेव। कथा सुनने वाले का नाम वो भी चार ही शब्दों में है,
ये विचार करके ये चार शब्दों में भागवत लिखा होगा। और शंकर जी ने माता पार्वती को कथा सुनाई, वो भी चार ही शब्द है, उनका भी नाम माता पार्वती का भी नाम चार ही शब्दों में है। इसलिए भा माने होता है भक्ति, गा माने होता है ज्ञान, वा माने होता है वैराग्य, और ता माने होता है त्याग। जहां इन चारों चीजों का समावेश हो जाए वो भागवत कहलाती है। भक्ति का ही दूसरा नाम भागवत है। तो आइए अब हम भागवत कथा के महत्व में प्रवेश करें। व्यास जी महाराज ने भागवत कथा में प्रवेश करने से पहले पहले महात्म की रचना की है। क्यों? क्योंकि जब तक किसी के बारे में जानेंगे नहीं तब तक प्रेम हो ही नहीं सकता। महात्म के द्वारा हम भगवान की करुणा को समझें, उनकी लीला को समझें, उनकी भगवत वत्सलता को समझ जाएंगे तो भागवत की कथा हमारे लिए जीवन में प्रभावी बन जाएगी। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्यादि हेतवे तापत्रय विरासाय सच्चिदानंद सत घन चित घन आनंद तीनों मिला के क्या हुआ? सच्चिदानंद। और ग्रंथों में आपने देखा होगा कि सारे ग्रंथों में किसी न किसी देवी देवता की स्तुति की गई है पहले, लेकिन भागवत ग्रंथ एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें सर्वप्रथम सत्य की वंदना है, मध्य में भी सत्य की वंदना है और अंत में भी सत्य की वंदना की गई। सत्य क्या है? सत्य केवल परम पिता परमेश्वर है। और इस दुनिया में जो भी हम देख रहे हैं ये भगवान की माया है। इसलिए सत्य स्वरूप परमात्मा की वंदना की है। सत्य को पहचानोगे तो जीवन धन्य हो जाएगा। दोए बात निको याद रख जो चाहत कल्याण, नारायण एक मौत को दूजे श्री भगवान, दूजे श्री सत्य स्वरूप परमात्मा की वंदना की है। दूसरी बात चित्त की लिखी है। चित्त माने होता है प्रकाश। अब प्रकाश का मतलब घर में जो रोशनी करते हैं उसे मत समझना। प्रकाश का मतलब होता है जो अपने प्रकाश से सारे संसार को प्रकाशित करता है। तीसरी बात आनंद की कही है। कोई भी संत ऋषि ये निर्णय नहीं कर पा रहे हैं कि भगवान के चरणों में प्रेम कैसे हो। उसी समय सोनकादिक ऋषियों की सभा में आदरणीय श्री सूत जी महाराज का आगमन होता है।
स्वर्णकादिक ऋषि जिनकी जीवन में कई कई युग बदल गए हो, आज सूत जी 20 वर्ष जी महाराज, 20 वर्ष के सूत जी महाराज को देखा सब खड़े होके स्वागत करने लगे। सूत जी ने कहा, महाराज हम तो बालक हैं, आप सभी हमारे बुजुर्ग हैं, स्वागत सत्कार कर रहे हैं। तब स्वर्णकादिक ऋषियों ने कहा, धन वृद्ध बल वृद्ध आयुर्विद्या यशोवरम ते सर्वे ज्ञान वृद्धाश्च किंकिरा शिष्य किंकिरा। यद्यपि कोई धन में बड़ा होता, कोई बल में बड़ा होता, कोई पद में बड़ा होता है, लेकिन बड़ा वही होता है जो ज्ञान में बड़ा होता है, जो भगवान से जुड़ा हुआ होता, जो अज्ञान रूपी अंधकार से दूर करके ज्ञान के प्रकाश की तरफ ले जाए वो पूजनीय होता है। इसलिए मैं तुम्हारा बहुत बहुत स्वागत सत्कार करता हूँ। श्री सूत जी महाराज से प्रश्न किया है स्वर्णकादिक ऋषियों ने, महाराज मेरी समझ में नहीं आता, भगवान जल्दी किसको मिलते हैं, भगवान के चरणों में प्रेम कैसे हो, आप कृपा करके हमें बताने की कृपा करें। श्री सूत जी ने जैसे ही ये प्रश्न सुना गदगद हो गए, धन्य हो स्वर्णकादिक ऋषियों, तुम अपने लिए शायद प्रश्न करते तो मैं नहीं बताता, अपने लिए तो हर कोई जी लेता है, लेकिन सारे संसार की चिंता किसी को है, जो सारे संसार की परवाह करते हैं वो केवल संत और महापुरुष ही किया करते हैं। बड़ा दिव्य तुमने प्रश्न किया है, इसलिए मैं तुम्हारे प्रश्न का उत्तर अवश्य दूंगा। श्री स्वर्णकादिक ऋषियों ने प्रश्न किया है, महाराज भगवान के चरणों में हम कैसे जुड़ें, कृपा करके हमें बताने की कृपा करें। श्री सूत जी महाराज ने स्वर्णकादिक ऋषियों को बताया, भगवान के चरणों से जुड़ने के लिए हमें अपने जीवन से चिंता को मिटाना पड़ेगा, चिंतन को बढ़ाना पड़ेगा। चिंता संसार की जाती है, चिंता चिंतन भगवान का किया जाता है। और ये सिखाती है हमें भागवत कथा, भागवत कथा के द्वारा हमारे जीवन में धीरे धीरे भगवान की कथा सुनते सुनते चिंतन बढ़ने लगता है और भगवान के चरणों में प्रेम होने लगता है। कहा भागवत की कथा तो ऐसी कथा है जिस कथा के लिए देवता भी तरसा करते हैं। एक बार श्री सुखदेव जी राजा परीक्षित को भागवत कथा मृत पान करा रहे थे, देवताओं को ये जब मालूम पड़ा, देवता अमृत का कलश लेकर के आ गए। श्री सुखदेव जी ने जैसे ही देखा सोचने लगे, ये देवता इतने स्वार्थी हैं कि बिना स्वार्थ के कहीं कदम रखते ही नहीं, आज न मैंने बुलाया न परिचित ने निमंत्रण दिया, आज अपने आप अमृत का कलश लेकर के आ गए, और वही अमृत जिस अमृत के लिए एक बार ये लड़ने मिटने तक को तैयार थे। कहिए देवताओं क्या चाहिए। देवता कहने लगे, अरे महाराज परिचित को मरने का श्राप मिला है ना, अमृत पिला दो अमर हो जाएंगे, और फिर बदले में क्या करें। कहा बदले में हमें भागवत मृत का पान करा दो, अदला बदली कर लो। श्री सुखदेव जी सोचने लगे, अरे ठगिया हो तुम, एक जन्म के नहीं हमेशा हमेशा से ही स्वार्थी रहे। वो अमृत जब गरुड़ को अमृत की आवश्यकता पड़ी थी तब ये देवता लड़ने मिटने को तैयार थे, कब मालूम है। देवता एक बार की बात है, सर्पों की माता जिसका नाम कद्रू था,
और गरुड़ की माता विनता थी। दोनों में एक दिन आपस में होड़ हुई कि राजा का जो घोड़ा है उसकी पूछ कद्रु कहती थी काले रंग की और ये विनता कहती थी कि सफेद रंग की है। होड़ यहाँ तक बढ़ गई कि कद्रु कहने लगी अगर काले रंग की हुई तो तुम्हें जीवन भर दासी बनना पड़ेगा और सफेद रंग की हुई तो मैं दासी बन के रहूंगी। महाराज जब देखा गया ना तो घोड़ा की पूछ वास्तव में ही सफेद रंग की थी, लेकिन ये बड़ी होशियार थी कद्रु, दासी बन के रहेंगी तो क्या किया, अपने पुत्रों को सर्पों को आदेश दिया जाओ घोड़ा की पूछ को चारों तरफ से जाके ढक लो। सर्प जाकर के पूरी पूछ में लिपट गए हैं, जाके पूछ को ढक लिया और जब देखा गया तो घोड़ा की पूछ काले रंग की जब पाई विंता दासी बन करके रहने लगी। विंता ने गरुड़ ने एक दिन अपनी माँ विंता से कहा माता मैं बल में भी अधिक रूप में भी इनसे सुंदर और मैं सर्पों का दास बन के रह रहा हूँ, कोई ऐसा उपाय नहीं जिससे दासत्व छूट जाए। विंता ने समझाया कि अगर स्वर्ग का अमृत मिल जाए तो हमारा दासत्व छूट जाएगा। गरुड़ आए, महाराज जैसे ही गरुड़ आए तो इंद्र वज्र लेकर लड़ने को तैयार, लेकिन गरुड़ ने हट पूर्वक बल पूर्वक अमृत का कलश छीन लिया। इंद्र ने कहा अगर सर्पों ने अमृत का पान कर लिया ना तो कोई सर्प कभी मरेंगे ही नहीं, सब अमर हो जाएंगे, ये पूरी पृथ्वी सर्पों से पट जाएगी, अनर्थ हो जाएगा महाराज। तब गरुड़ ने कहा चिंता मत करो, मैं जाके अमृत का कलश उनके हाथ में दे दूंगा, फिर आप छीन के ले आना। गरुड़ ने जाकर के अमृत का कलश कद्रु के हाथ में दिया, विंता और गरुड़ का दासत्व पद भी छूट गया और एक ओलरी बना करके अमृत का कलश जब रखा, इतने में इंद्र आए और अमृत का कलश छीन करके ले जाने लगे। कुछ बूंदे अमृत की जो कुश का आसन बनाया था ना, हमारे यहाँ तो दाब बोला जाता, आपके यहाँ कुश बोला जाता है शायद, तो उसके ऊपर कुछ बूंदे अमृत की छलक गई थी। सर्पों ने वो कुश को अपनी जीव से चाट लिया, जीव से जब चाटने लगे तो सर्पों की बीच से जीव फट गई। हम कहते हैं ना सर्पों की दो जीव होती, दो जीव नहीं होती है, जीव बीच से दो भागों में फटी हुई है, इसलिए सर्प की दो जीवें हैं वो बीच से फटी हुई है। और ये जो कुश होता है आपने देखा धर्म कार्यों में कुश की पेंती बना करके अंगुली में जो धारण की जाती है, इसका कारण ही यही है कि इस दाब पर इस कुश पर अमृत की जो बूंदें छलक गई थी इसलिए ये पवित्र माना जाता है। देवताओं ने कहा कि अरे ठगियाओ, और देवताओं से सुखदेव जी ने कहा अरे ठगियाओ, उस समय लड़ने मिटने को तैयार थे और आज बिना मिला बुलाए अमृत लेके आ गए। विचार किया वसुधाप कथा लोके पकाचा मणिर महान ब्रह्म रात्रो विचारी एवं तदा देवांजहास कहां मड़ी और कहां कांच भरा बराबर दोनों की बराबरी करना चाहे तो कैसे हो सकती है। ये विचार करके देवताओं की श्री सुखदेव जी ने भरी सभा में हंसी उड़ा दी। देवता शिकायत लेकर के ब्रह्मा जी के पास में पहुंचे, ऐसा भागवत में क्या है जिस कथा से हम वंचित रह गए और परीक्षित जी को श्रवण कराई जा रही है। ब्रह्मा जी ने तराजू में एक पलड़े में दुनिया के समस्त साधनों को रखा और एक पलड़े में भागवत ग्रंथ को विराजमान किया। जैसे ही तराजू को ऊपर उठाया दुनिया के समस्त साधन हल्के पड़ गए और जिसमें भागवत ग्रंथ विराजमान था वो पलड़ा हिला तक नहीं। बोलिए भागवत भगवान की, भला हिलेगा कैसे। लघु ज्ञानी जातवान गौरवेड़ इदम महत
वजन जिसमें ज्यादा होगा वही तो भारी होगा। यह भागवत कोई पोथी नहीं, यह स्वयं भगवान का वांग्मय स्वरूप है। इसके प्रत्येक शब्द शब्द में, भागवत जी के प्रत्येक श्लोक के प्रत्येक शब्द शब्द में भगवान की श्यामलता छटा समाई हुई है। पुनः सोनकादिक ऋषियों ने प्रश्न किया, महाराज ये सप्ताह विधि कहाँ से प्रारंभ हुई, आप कृपा करके हमें बताने की कृपा करें। एक बार नारद जी बड़ी तीव्र गति से चलते हुए जा रहे थे। बद्रिकाश्रम से नारद जी जब निकले, बद्रिकाश्रम में सनत कुमार विराजमान थे। सनक सनंदन सनातन सनत कुमार चारों भाई विराजमान थे। अचानक नारद जी के तीव्र गति से जब जाते हुए सनत कुमारों ने देखा, पूछ बैठे, कथम ब्रह्मांदीन मुख कुतश्चिन्तातुरो भवान् त्वरितं गम्यते कुत्र कुतश्चागमनं तव। कहिए नारद जी, मैंने तो सुना है जिसको नारद मिल जाए उसे भगवत प्राप्ति जरूर होती है, और आज स्वयं नारद के चेहरे पर उदासी, उदासी का कारण क्या है, मैं जानना चाहता हूँ। नारद जी ने कहा, महाराज क्या बताऊं, मैं इस पृथ्वी को सर्वश्रेष्ठ समझ करके आया था। अहम तो पृथ्वी या तो ज्ञाता सर्वोत्तमामिति पुष्करम च प्रियागम च काशीम गोदावरी तथा। मैं पृथ्वी को सर्वश्रेष्ठ समझ करके आया था, लेकिन सच कहता हूँ, हर क्षेत्र गया, कुरुक्षेत्र गया, प्रयागराज गया, काशी गया, गोदावरी गया, सच कहता हूँ मुझे कहीं भी शांति नहीं मिली। घरों में जाकर के जब मैंने देखा तो घरों की ये स्थिति, तरुणी प्रभुता गे है चालको बुद्धि लायिका कन्या विक्रयलो लोभा दंपति नाम चकल करम दंपति नाम चकल। घरों में जाकर के देखा तो नई नई बहुओं की चलती हो गई। देखिए नई बहुओं की चलती होनी चाहिए, मैं ये नहीं कह रही कि नहीं होनी चाहिए। बहुएं सोचेंगी अच्छी बात कह रही, हमारा ही पत्ता साफ करने आई। प्रेम से बोलो राधे राधे, ये बात मैं नहीं कह रही, ये बात ग्रंथ कह रहा। तरुणी प्रभुता गेहे, नई नई बहुओं की चलती होनी चाहिए, लेकिन मर्यादा के अंदर मर्यादा के बाहर नहीं। और तो और नारद जी कहते, मैंने जब घरों में जाकर के देखा तो भाई बंधुओं से बड़े बुजुर्गों से सलाह लेना लोगों ने बंद कर दिया। सलाहकार कौन बने हुए हैं, श्याल को बुद्धिदायक का अगर कोई बड़ा काम करेंगे ना तो सीधे जाएंगे भाई बंधुओं से, कोई कुछ नहीं पूछेगा, सीधे ससुराल जाएंगे, साले साहब से सलाह लेंगे जाकर के। और कोई किसी के साले साहब बैठे हो तो बुरा मत मानना। हमारे ब्रज में एक कहावत कहते हैं कि दीवार बिगारे आरो और घर बिगारे है। प्रेम से बोलो राधे राधे। घर में अलमारियां ज्यादा बना दोगे ना तो कभी भी वो मकान गिरने का डर रहता है, और सलाहकार अगर साले को बनाओगे ना तो वो घर कभी भी पतन की तरफ जा सकता है। महाभारत इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है। अगर महाभारत में मामा शकुनी नहीं होता तो शायद महाभारत जैसा युद्ध नहीं होता।
कन्याओं को बेचने लगे हैं। ये सब देख करके मैं बड़ा दुखी हो गया। मैं श्रीधाम वृंदावन आया तो यमुना जी के किनारे विचरण कर रहा था। वहां आकर के मैंने एक कौतूहल देखा। यमुना जी के किनारे एक माता रो रही, उसके पास दो जर्जर युवक पड़े हुए थे। मैंने रोने का जब कारण पूछा तो वो माता हाथ जोड़ करके कहने लगी, महाराज मैं क्या बताऊं, सारे तीर्थों में दक्षिण प्रदेश में मेरा जन्म हुआ, वहां से कर्नाटक में आकर के मैं पली पोसी बड़ी हुई और सब जगह से घूमते घूमते मैं जब श्री धाम वृंदावन में आई तो हमारे ये पुत्र दोनों जर्जर हो गए, दोनों वृद्ध हो गए। होना तो माँ को वृद्ध बालकों को तरुण चाहिए था, यहाँ उल्टा हो गया। इसी दुख के कारण मैं बहुत दुखी हूँ। मेरा नाम भक्ति, ये ज्ञान वैराग्य हमारे दो पुत्र हैं। आप हमारे दोनों पुत्रों के कष्ट की निवृत्ति करें महाराज। नारद जी ने गीता का पाठ किया, वेदों का पाठ किया, कुछ हिले डुले तो सही लेकिन पुनः अचेत तो हो जाते। तब नारद जी ने संत कुमारों से पूछा, मेरी समझ में नहीं आया कि वो भक्ति के कष्ट की निवृत्ति कैसे की जाए। संत कुमारों ने समझाया, नारद सत्कर्म सूचक अनुनम ज्ञान यज्ञास्नतो बुधै श्रीमद् भागवती लापा सत गीता सुकादिवी श्रीमद् भागवतः लापा सत गीता सुकादिवी। तुम भगवान की भागवत कथा का आयोजन करो जिससे भक्ति के कष्ट को दूर किया जाता है, किया जा सकता है। नारद जी ने पूछा, मैं भागवत कथा कहाँ कराऊं? कहा, हरिद्वार में आनंद नाम का घाट है, वहां भागवत कथा का आयोजन कराओ। वक्ता कहाँ से खोजूं? नारद जी ने कहा, तब तो आप ही वक्ता बन जाइए। संत कुमार वक्ता बने हैं और नारद जी श्रोता बने। आवाहन किया, हे भक्ति माता, जहां कहीं भी हो ज्ञान वैराग्य के साथ आकर के कथा को श्रवण करें। तीन आसन लगा दिए हैं। कथा प्रारंभ ही हुई थी, नारद जी ने यहां संत कुमारों से प्रश्न कर दिया, महाराज सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञास्नतो बुधै। महाराज ये सत्कर्म तो आप बता रहे हैं लेकिन मेरी समझ में नहीं आता। इस भागवत कथा से किसी भक्त का उद्धार हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं, क्या इस कथा से कभी कोई पापी का भी उद्धार हुआ? सनत कुमारों ने समझाया, नारद जी ये मानवा पाप कृतस्तु सर्वदा सदा दुरार चारिरता बिमार्गा क्रोधाग्नि दग्धा कुटिलाश्च कामिना सप्ताह यज्ञेन कलौ पुनन्तिते। जिस जीव ने जीवन भर पाप ही किया हो अगर वो भगवान की कथा सुन लेता है समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। जो क्रोध रूपी अग्नि में हमेशा से जलता आया हो अगर वो भगवान की कथा सुन लेता है तो क्रोध शांत हो जाता है। जिस जीव ने जीवन भर पाप ही किया हो, पाप करते करते अकाल मृत्यु हो गई हो और वो प्रेत योनि में चला गया हो, उसके निमित्त अगर कोई भगवान की भागवत की कथा कराता है
तो प्रेत योनि से जीव छूट जाता है और भगवान के धाम को पहुंच जाता है। प्रिय भगवत प्रेमियों, नारद जी यहाँ प्रश्न कर रहे हैं, महाराज जीवन भर पाप किया उसने और पाप करते करते अकाल मृत्यु से प्रेत योनि में चला गया, उसका उद्धार हो जाए, ये बात समझ में नहीं आई महाराज। तब नारद जी को सनत कुमारों ने कहा कि मैं तुम्हें इसके बारे में एक प्राचीन इतिहास श्रवण कराता हूँ, उससे पहले आइए दो घड़ी भगवान नाम संकीर्तन कर लें। जमाने से रंग में
लागी अब प्रीतम तेरी, धुन लागी अब प्रीतम तेरी, धुन लागी अब प्रीतम तेरी, बाहें पकड़ लो आगे मेरी, लागी अब प्रीतम तेरी, मन लागी अब प्रीतम तेरी, बाहें पकड़ लो आगे मेरी, मन लागी अब प्रीतम तेरी, बाहें पकड़ लो आगे मेरी, पकड़ लो आंखें मेरी, मेरी मस्ती में नच नच के झुपड़िया हो जमुना किनारे, और कौन कौन वृंदावन में अपनी प्रेम रूपी झुपड़िया छवाना चाहते हैं, जो जो अपनी अपनी प्रेम रूपी झुपड़िया छवाना चाहते हैं पूरे पूरे हाथ उठा लें और कह दीजिए, ओ एक ऐसा झोपड़िया हो बिना किनारे, एक एहसान और करी प्यारे, प्रेम झोपड़िया हो यमुना किनारे, प्रेम झोपड़िया हो यमुना किनारे, रंगीले तेरे रंग में रंग रंग के तेरे रंग में रंग रंग के चुनरिया, तेरे रंग में रंग रंग के चुनरिया,
रंग में रंग रंग के चुनरिया ओढ़ी मैंने। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की। आवाज नहीं आई, भोजन नहीं किया क्या? व्रत है? अच्छा अच्छा, आज यात्रा में थक गए हैं ना, इसलिए आवाज नहीं निकल रही। भगवान की कथा में बैठ के तो अपने आप शक्ति आ जाती है महाराज, कम से कम कानों तक तो आवाज आनी चाहिए ना। बोले राधा रानी सरकार की जय। माताओं की तरफ से अभी भी आवाज कम आई, जितनी संख्या उस हिसाब से आवाज नहीं आ रही अभी। खैर कोई बात नहीं, आज थके हुए हैं, कल से बोलेंगे है ना। श्री सूत जी महाराज सोनकादिक ऋषियों को श्रवण करा रहे हैं। यही प्रसंग सनत कुमार नारद जी को श्रवण करा रहे हैं। नारद जी ने पूछा तो श्री सूत जी महाराज ने, सनत कुमार ने नारद जी को बताया कि एक तुंगभद्रा नदी के किनारे बड़ा सुंदर नगर जिसका नाम उत्तम नगर था। उस नगर में एक बहुत सुंदर आत्मदेव नाम के ब्राह्मण रहा करते थे। आत्मदेव का मतलब होता है जिसकी आत्मा में ही देवत्व का वास हो, जिसकी आत्मा में परमात्मा रमण करते हो, वो आत्मदेव कहलाते हैं। इनके ठीक विपरीत इनकी धर्म पत्नी धुंधली देवी, यथा नाम तथा गुण, नाम भी बढ़िया नहीं, कर्म भी बढ़िया नहीं। आत्मदेव तो कथा वार्ता कराने चले जाते, पीछे से धुंधली देवी का एक ही काम रहता, कभी ये पड़ोसी से झगड़ लेना, कभी उस पड़ोसी से झगड़ लेना, इसकी उससे, उसकी इससे, यही काम चलता था। और जब शाम को आत्मदेव वापस आते ना, ऐसे आरती की थाली लेके खड़ी रहती, लगता सती अनुसुईया के बाद इन्हीं का नंबर आ गया हो क्या। प्रेम से बोलो राधे राधे। लेकिन भगवान कहते हैं मुझे बनावटीपन अच्छा नहीं लगता, निर्मल मन जन सो मोय पावा, मोहि कपट चल छिद्र न भावा। मुझे पाने के लिए निर्मल मन बनाना पड़ेगा। भगवान कहते जरूरी नहीं तू मुझे धन संपत्ति लेके मेरे पास में आ, मैंने तुझे जैसा भेजा था। जीव का जब जन्म होता तो एकदम निर्मल रहता है महाराज। भगवान कहते हैं कि तू संसार के सुख साधनों को लेके मेरे पास में नहीं, बस मैंने तुझे जैसा भेजा था तू वैसा निर्मल मन लेकर के मेरे पास में आ जाना। आत्मदेव के घर में सब कुछ था लेकिन संतान उत्पन्न नहीं हुई। गाय बांझ रह जाती घर में, तुलसी का विरवा लगाते सूख जाता। इनके द्वारा अब
कोई दान भी स्वीकार नहीं करता। एक दिन आत्मदेव बैठे बैठे रुदन कर रहे थे। तुंगभद्रा नदी के किनारे आत्मदेव पहुंचे, रोने लगे जा करके, आज पुत्र प्राप्ति का वरदान लेकर के ही लौटूंगा, नहीं तो आत्महत्या करके मर जाऊंगा। आत्मदेव जब रुदन कर रहे थे तो उधर से एक संत आए, चेहरे पर तेज चमक रहा था, कोई सुशील ब्राह्मण देवता लगते हैं, लेकिन बैठे बैठे रो रहे हैं, रोने का कारण क्या है? कथत्वं रोदिषि विप्रम, हे ब्राह्मण देवता रोने का कारण क्या है? काते चिंता बलियसि वदत्वं सत्वरं मह्यं सस्य दुःखस्य कारणं। हे ब्राह्मण देवता मैं तुम्हारे रोने का कारण जानना चाहता हूँ। आत्मदेव ने अपनी सारी आत्मकथा को श्रवण करा दिया। संतानहीन धन को धिक्कार है, संतानहीन कुल को धिक्कार है, संतानहीन जीवन को धिक्कार है। संत ने बहुत समझाया, क्या करोगे पुत्र लेकर के? पुत्र नहीं होता तो कुछ समय के लिए रोते हैं, फिर कहते भाग्य में ही नहीं है तो क्या करेंगे, होकर के मर जाता है तो भी कुछ समय के लिए रोते, भगवान ने दिया तो था लेकिन किस्मत में ही नहीं तो क्या करेंगे। लेकिन पुत्र होकर के कहीं कुपुत्र निकल गया, नालायक निकल गया, तो जीवन पूरा रोते रोते निकल जाता है, इसलिए क्या करोगे पुत्र लेके? आत्मदेव कहने लगा यही तो बात है, ये संतों को अपनी दुख कह दो तो ये वेदांत बखारना शुरू कर देते, महाराज ये सब मुझे पहले से ही आता, मुझे पुत्र प्राप्ति का वरदान दो, नहीं तो चरणों में सर पटक करके मैं अपनी आत्महत्या करके मर जाऊंगा। आत्मदेव ने जब ये बात कही, संत को दया आ गई, ध्यान लगा के देखा, एक नहीं दो नहीं सात सात जन्म तक इसके भाग्य में संतान का सुख है ही नहीं। नहीं नहीं महाराज, संत तो भाग्य की रेखा भी बदल देते हैं। तब संत ने एक फल लिया और कहते हैं कि दूसरे के दुख के लिए संत अपनी जीवन की पूरी तपस्या उलेड़ देते हैं, किसी को दुखी नहीं देख सकते। फल लिया और कहा अपनी धर्म पत्नी को खिला देना, समय आने पर बहुत सुंदर बालक होगा। फल जाकर के आत्मदेव ने धुंधली देवी को दिया, जाके धुंधली देवी कहने लगी, फल देके आत्मदेव तो चले गए, लेकिन आज पड़ोसी से धुंधली देवी ने कहा अरे पुत्र फल खाके कहीं होते हैं क्या, और कहीं वास्तव में ही ये फल खाके हमारे गर्भ में बालक आ गया तो 9 महीने तक मैं तो ठीक से भोजन भी नहीं कर पाऊंगी, घर में अग्नि लग गई तो भग भी नहीं पाऊंगी, और तो और 12 वर्षों तक कहीं सुखदेव जी की तरह गर्भ में ही रह गया तो मैं तो मर ही जाऊंगी, और ननांदा सुहृदयो जब इसका बालक का जन्म होगा ना तो घर में ननद आएगी, मैं जब तक प्रसूति का घर में पड़ी रहूंगी तब तक सारा माल मता लेके चली जाएगी। प्रेम से बोलो राधे राधे राधे। तरह तरह के तर्क कुतर्क धुंधली देवी करने लगी। बहन को सारा समाचार बताया, बहन ने कहा कोई बात नहीं, जिसके यहाँ पाने वाले होते उसके यहाँ धन नहीं होता, जिसके यहाँ धन होता उसके यहाँ पाने वाले नहीं होते, 6 पुत्र हमारे पहले से ही हैं, 7वां होने वाला है, बदले में धन दे देना और तुम पुत्र ले लेना। तब तक नाटक किए रहना कि 9 महीने तक के हमारे गर्भ में बालक है, ये बात सही कही, कष्ट भी होगा नहीं, मुफ्त में बालक मिल जाएगा।
लेकिन फल की परीक्षा जरूर लूंगी। परीक्षा के लिए फल एक गाय को खिला दिया। 9 महीने बाद जब बहन के पुत्र हुआ, धुंधली देवी को छुपा करके ला करके बालक दिया। अच्छा हुआ बीच में रोया नहीं, और अगर कहीं लाते समय बीच में रो जाता तो धुंधली देवी की तो पूरी पोल पट्टी ही खुल जाती। प्रेम से बोलो राधे राधे राधे। ला करके जब बालक दिया, अब तक नाटक किए हुए थी, आज हल्ला मचा दिया। महाराज पुत्र हुआ, आत्मदेव बड़े प्रसन्न हुए, नामकरण करने लगे। मेरा नाम आत्मदेव है, इसका नाम परमात्मदेव रखूंगा। धुंधली देवी कहने लगी, अरे महाराज ये कहाँ का न्याय है, 9 महीने गर्भ में रखा मैंने और नाम अपने जैसा, महाराज ये नहीं हो सकता। अरे भाग्यवान तो अपने जैसा रख ले। धुंधली देवी कहने लगी, मेरा नाम है धुंधली, इसका नाम होगा धुंधकारी। यथा नाम तथा गुण। इधर गाय को जो फल खिलाया था उसने भी सुंदर बालक को जन्म दिया, जिसका सारा शरीर मानव का, कान गाय के जैसे हैं। नाम रखा, बोले गोकर्ण जी महाराज की जय। जो जन्म होते ही थोड़े समय बाद वन में जाकर के भगवान की तपस्या के लिए निकल गए, लेकिन ये धुंधकारी खल हो गया। इकलौती जहां संतान हो ना, वहां माता पिताओं को बहुत सचेत रहने की आवश्यकता होती है। बालक की प्रथम गुरु माँ हुआ करती है। अगर बचपन में माँ लालन पालन पोषण करने के समय ज्यादा लाड़ प्यार से बालक को कहीं संस्कार देना भूल गई ना, तो आखिर में जाकर के दुख ही दुख मिलेगा। क्योंकि बालक का जब छोटा होता है ना, तो जैसे एक पौधा होता, उसको छोटे में जैसा मोड़ दिया जाता है वो वैसा बन करके तैयार हो जाता है। इसलिए बचपन में ही बालकों को भगवान से भी जोड़ना ये माताओं को बहुत जरूरी है। यही भूल हो गई धुंधली देवी से। बचपन में बालक अगर कांच की गोलियों से खेले, समझ जाना बड़ी गोलियों से ही बड़े होकर के खेलेगा। प्रेम से बोलो राधे राधे। थोड़ा बड़ा हुआ धुंधकारी कुत्तों की टोलियों के साथ खेलने लगा, और बड़ा हुआ तो मदरा पान करने लगा, मांस भक्षण करने लगा। एक दिन आत्मदेव ने समझाया, बेटा तूने अच्छे ब्राह्मण के घर को नरक का अंडा बना दिया, जगह जगह मदरा की बोतल पड़ी हुई है, जगह जगह मांस के टुकड़े पड़े हुए हैं, ये ब्राह्मण का कर्म नहीं है बेटा। धुंधकारी कहता, पिताजी बुढ़ापा आ गया है ना, शांत रहिए, मैं जो कर रहा हूं अच्छा ही करता हूं। महाराज धीरे धीरे जुआ खेलने लगा। जब ये सब आत्मदेव ने देखा, एक दिन गोकर्ण जी महाराज घर में आए। गोकर्ण जी महाराज से आत्मदेव रोने लगे, बेटा मैं क्या करूं, मेरे ब्राह्मण तत्व को इसने नष्ट कर दिया, अब इस घर में रहने का जी नहीं करता, इसने हमारे अच्छे घर को नरक का अंडा बना दिया। गोकर्ण जी ने समझाया, पिताजी इस संसार में कोई किसी का पुत्र नहीं, कोई किसी का पिता नहीं होता। कस्य के पुत्राद्य मोह एव ही कारणम, जीव के बंधन का कारण मोह ही होता है। इसलिए आप वन में जाएं और जाकर के भगवान का भजन करें। आत्मदेव जंगल में जाके भगवान का भजन करने लगे। इधर ये जुआ में सारा धन हार गया। एक दिन अपनी माता धुंधली देवी को मारने लगा, माँ बता धन कहाँ है, बेटा जो कुछ था घर में सब कुछ तो तू जुआ में हार गया, अब मैं धन कहाँ से तुझे लाके दूं।
जब बहुत मारने लगा तो एक दिन धुंधली देवी रात्रि के समय कुएं में गिर करके आत्महत्या करके मर जाती है। अब ये परम स्वतंत्र हो गया। अच्छा हुआ पिताजी जंगल में चले गए, माताजी कल मर गई, अच्छा रहा अब कोई हमें बीच में डिस्टर्ब नहीं करेगा। परम स्वतंत्र न सर्प है कोई, अब ये परम स्वतंत्र हो गया और डाका डालने लगा। एक दिन राजा के घर डाका डाला, पांच पांच वैश्याओं को घर में ला करके रख लिया। वैश्याओं ने विचार किया राजा के घर इसने चोरी की है, पकड़ा जाएगा साथ में दंड हमें भी मिलेगा, क्या करें। तो जब बहुत ज्यादा धन हो गया, पांचों ने धन को इकट्ठा किया और सोते हुए धुंधकारी को कस के चारपाई से बांध दिया और जलते हुए अंगारे इसके मुख में डाल डाल करके तड़पा तड़पा करके मार दिया और उसी घर में गड्ढा खोद के गाड़ के पांचों धन लेकर के चली जाती है। यह धुंधकारी प्रेत योनि में गया। गोकर्ण जी महाराज को जब मालूम पड़ा तो इसके नाम से गया जी में पिंड दान कर दिया। लेकिन एक दिन धुंधकारी तो प्रेत योनि में चला गया। अर्धरात्रि के समय गोकर्ण जी महाराज ने जब घर में प्रवेश किया तो कई कई प्रकार की छायाएं दिखाई देने लगी। जल का चीटा मार करके पूछा तुम कौन हो, तो एक छाया हाथ जोड़ करके खड़ी हो गई। अहम भ्राता त्वदीयोऽस्मि धुंधकारी तिनामत स्वकीये नैव दोषेण ब्रह्मतम नासितम मया। मैं आपका भाई धुंधकारी, आपके जैसा जिसका भाई हो वो प्रेत योनि में पढ़ा रहे शोभा नहीं देता। और तब गोकर्ण जी ने पूछा मैंने तुम्हारे नाम से गया जी में पिंड दान कर दिया, तुम अभी भी प्रेत बन के पड़े हो। धुंधकारी कहने लगा भैया हमने अपने ब्राह्मण तत्व को नष्ट कर दिया था, मुझ जैसे पापी के लिए एक नहीं गया जी में हजार पिंड दान कर देना तब भी उद्धार नहीं होगा। तब नारद जी ने गोकर्ण जी को समझाया, गोकर्ण जी महाराज ने भागवत कथा का आयोजन किया, आवाहन किया भाई धुंधकारी चाहे जहां हो आकर के कथा श्रवण करें। अब प्रेत का कोई शरीर तो होता नहीं जो हमारे जैसे बैठ के कथा सुन ले। हजारों संत ऋषि दौड़े दौड़े आने लगे। धुंधकारी एक सप्त ग्रंथि वास में सूक्ष्म रूप करके प्रवेश कर गया। पहला दिन हुआ पहली ग्रंथि फट जाती है, दूसरा दिन हुआ दूसरी ग्रंथि में संधि विच्छेद हुआ, सात दिन में सात ग्रंथि फट गई और धुंधकारी दिव्य रूप धारण करके प्रकट हो गया। भगवान के पार्षद दिव्य विमान लेकर के प्रकट हो गए, बोले भक्त वत्सल भगवान की। धुंधकारी विमान पर आरूढ़ होकर के जब जाने लगा तो गोकर्ण जी ने पूछा महाराज कथा इतनों ने सुनी है विमान एक ही क्यों आया, सबके लिए आना चाहिए। कहा कथा तो सबने सुनी है लेकिन इसके जैसा मनन चिंतन किसी ने नहीं किया। जो भी कथा सुने वो हम मनन करें और अपने जीवन में उतारें तो विमान हमसे दूर नहीं। सप्ताह विधि श्री संत कुमार ने नारद जी को श्रवण कराई। आप कहोगे पहले विमान आते थे तो आज क्यों नहीं आते, आज भी आने चाहिए। विमान का मतलब होता है भगवान की कथा श्रवण करके हम निराभिमानी हो जाएं। लोग हनुमान को हनुमान क्यों कहते हैं, जिसने सारे संसार के मान का हरण तो किया ही था लेकिन जिसने अपने मान का भी हनन कर दिया हो वो हनुमान कहलाते हैं,
वो हनुमान कहलाते हैं। सप्ताह विधि श्रवण करते करते भक्ति माता गदगद हो गई और उसी कथा मंडप में नारद जी को समझा रहे हैं सनत कुमार कि 7 दिन तक भगवान की कथा नियम पूर्वक श्रवण करनी चाहिए, हो सके तो फलार रह करके श्रवण करें, एक आसन से श्रवण करें और कथा के बीच में कभी उठ करके जाना नहीं चाहिए। ये सप्ताह विधि सुनते सुनते भक्ति माता आज प्रसन्न हो गई और प्रकट हो गई। श्री कृष्ण गोविंद हरि मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरि मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
और कीर्तन के मध्य में ही भगवान प्रकट हो गए, कहा कि मैं तुम्हारे कीर्तन से बड़ा प्रसन्न हूँ, वरदान मांगो, क्या चाहिए? भक्ति माता ने कहा, आज के बाद जहाँ कहीं आपकी कथा हो, कीर्तन हो, आप अपने भक्तों के हृदय में जाकर के हमेशा के लिए विराजमान हो जाया करना। भगवान तथास्तु कह करके अंतर ध्यान हुए। इस प्रकार महात्मा की कथा आप सभी ने श्रवण की। आइए, बड़े ही सुंदर रास रासे श्री ठाकुर जी आप सभी के दर्शन देने के लिए पधार रहे हैं। मोर भगवान बनकर के सुंदर दिव्य झांकी के दर्शन करें, सभी से निवेदन है। बोलिए मोर भगवान की जय। वृंदावन में नाचे मोर, मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में नचे नचे मोर, वृंदावन में नाचे मोर, मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में नाचे मोर, मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में नचे नचे मोर, मैं तो नाचूंगा। रजिया है, एक बार हाथ ऊपर करेंगे प्रेम से ठाकुर जी के लिए ताली सेवा करते हुए कह दीजिए। ओ मेरे जिया में उठती ही लो, मैं तो नाचूंगा। मेरे जिया में उठती ही लो, मैं तो नाचूंगा। भगवान नंदन श्याम सुंदर मोर बन के जब नृत्य कर रहे हैं, तो
खाली ठाकुर जी नहीं नाच रहे, और भी नाच रहे। कौन कौन नाच रहे? ब्रह्मा नाचे, विष्णु नाचे, शंकर झोम झोम के नाचे। ब्रह्मा नाचे, विष्णु नाचे, शंकर झोम झोम के नाचे। ब्रह्मा नाचे, विष्णु नाचे, मचा गोकुल की, मचा गोकुल की गलियों में शोर, मैं तो नाचूंगा। मचा गोकुल की गलियों में शोर, मैं तो नाचूंगा। नाचूंगा नाचूंगा मैं तो नाचूंगा। नाचूंगा नाचूंगा मैं तो नाचूंगा। नाचूंगा नाचूंगा मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में, वृंदावन में नच नच मो, मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में नाचे मो, नाचो नाचूंगा। नाचे सूरज नाचे तारे झूम झूम के नाचे। चंदा नाचे सूरज नाचे तारे झूम झूम के नाचे। चंदा नाचे सूरज नाचे तारे झूम झूम के नाचे। बिरजिया है, बिरजिया है बड़ो कठोर, मैं तो नाचूंगा। बिरजिया है बड़ो कठोर, मैं तो नाचूंगा। वृंदावन में नाचे मोर, मैं तो नाचूंगा। सपने में, अरे सपने में शाम समय गो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। इस सपने में शाम समय गो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। अरे सपने में शाम समय गो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। सपने नैनन में, ओ नैनन में, अरे नैनन में शाम समय गो, मैं प्रेम को रोग लगाए। अरे नैनन में शाम समय गो, मैं प्रेम को रोग लगाए। बिहारी कुंवर तेरी झलकन में, बिहारी कुंवर तेरी झलकन में, तेरे बेसर के मोती झलकन पे, मेरे बेसर के मोती झलकन पे। अरे सपने में, ओ सपने में कहावत रायगो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। अरे नैनन में शाम समाएगो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। नैनन में शाम समाएगो, मैं प्रेम को रोग लगाएगो। शाम तेरे अधरन पे, मर जाऊंगी शाम तेरी अधरन पे,
लट जागी कनिया तेरी मुस्कन पे जागी कनिया तेरी मुस्कन पे सपने में राजीव तू राह की खेल बताएगा प्रेम को रोग लगाए अरे ने नन में साथ समाएगा प्रेम को रोग लगाए ये पागल को जो प्यारो ऋण दिलाला पागल को जो प्यारो ऋण ये पागल को जो प्यारो ऋण दिलाला ये दीवाने हुए आके सब ग्वाला दीवाने हुए आके सब ग्वाला ये दीवत मंद मंद मुस्काए लो प्रेम करो लगाए लो अभी सपने में कहा तेरा गो प्रेम करो लगाए लो नैनन में शाम समाए लो कोई प्रेम करो लगाए लो श्रोत्रांद्वाद सप्राण समुखात निरजायतः श्री भगवती भगवान की है आरती पापियों को पाप से तारती भगवती भगवान की है आरती पापियों को पाप से अमर ग्रंथ ये मुक्ति पंक्ति है पंचम वेद निराला नव ज्योति जगाने वाला अमर ग्रंथ ये मुक्ति पंक्ति है पंचम वेद निराला नव ज्योति जगाने वाला हरि नाम यही प्रभु धाम यही प्रभु में है माँ की आरती पापियों को पाप से है आरती भाग्यवंत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है आरती शांति गीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला हरि दर्श कराने वाला शांति गीत पावन बने शांति गीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला प्रभु दर्श कराने सुख करिणीय दुख करिणी सुख करिणीय दुख हरणी श्री मधुसूदन की आरती पापियों को पाप से तारते भाग्यवत भगवान की है आरती
मधुरी बोल जग बंदी कौन शनि मार्ग दिखाने वाला बिगड़ी को बनाने वाला बनाने वाला श्री राम यही घन श्याम यही राम यही घन श्याम यही हे प्रभु महिमा के आरते पापियों को पाप से तार दे भागवत भगवान के आरते पापियों को पाप से तार दे भागवत भगवान के आरते जलि ओ हरि ओम जने रजनमय जंत देवास्तान धर्मानि प्रथमान्या सन्नाते अनाकं महिमानः सचंद्रदर्पुरे साध्याः संति देवाः संति देवाः हरि ओम एकदंताय विद्महे वाक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्तेः प्रचोदयात् हरिः ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् हरिः ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नीश्च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात् श्रीवन्तकां वकुलचम्बकपाटलाब्जै पुण्यागजाधिकरविरलसालपुष्पै बिल्वा प्रवाल तुलसी दल मंजरे वे स्वाम पूजयामि जगते सर्व प्रसीद नाना सुगंध पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तो ग्राण परमेश्वर कामसुत्तमायै नमः मंत्र पुष्पाञ्जलि समर्पयामि बोल श्रीमद् भागवत महापुराण के वृंदावन वाके बिहलाल के राधा रानी सरकार के विशाल सुंदर यमने महारानी के सुखदेव जी महाराज के परम पूज्य व्यास जी महाराज के हनुमान जी महाराज के जय जय श्री राधे